नमस्ते, वेलकम टू आयुरामृतम। आज हम बनाएंगे अदरक की कैंडी यानी जिंजर की कैंडी। इसके लिए हम लेंगे हाफ कप अदरक, 1 कप जैगरी, हाफ टी स्पून टर्मरिक पाउडर एंड 1/4 टीस्पून जायफल पाउडर। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे। इसमें हम अदरक और जैगरी दोनों का मिक्सी में फाइन पेस्ट बनाएंगे। मैंने यहाँ ऑर्गेनिक जैगरी ली है। ये देखिए, अब हम पेस्ट बनाएंगे। ये अब हो गया है पेस्ट। नेक्स्ट हम गैस पर एक पैन चढ़ाएंगे, उसमें ये मिश्रण डालेंगे और कंटिन्यू चलाते रहेंगे, बिल्कुल भी छोड़ नहीं सकते। वैसे तो अदरक के बहुत सारे फायदे हैं। ये अदरक कैंडी खाने के पहले खाए तो अच्छी तरह भूख लगेगी और खाना खाने के बाद खाए तो खाना अच्छी तरह डाइजेस्ट हो जाएगा। और कोल्ड खांसी में भी खाई तो ये गले को आराम देगा। अब ये मिश्रण गाढ़ा हो गया है। अब ये फूलकर आ गया तो समझ लेना ये मिश्रण रेडी है। अब इसमें हम टर्मरिक ऐड करेंगे। टर्मरिक से और गुण बढ़ जाते हैं इस कैंडी के। नेक्स्ट हम जायफल भी ऐड करेंगे। जायफल भी गर्म हो रहता है, इसलिए ये कैंडी जॉइंट पेन में भी खा सकते हैं। अब ये मिश्रण रेडी हो गया है। अब हम गैस ऑफ करेंगे। नेक्स्ट हम एक प्लेट को घी से ग्रेस करेंगे। ये मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए। अब हम इसमें मिश्रण डालकर स्प्रेड करेंगे और थोड़ा प्लेन करेंगे। अब हम इसके छोटे छोटे टुकड़े करेंगे। अब एक कैंडी खाने के लिए तैयार है। ये देखिए, कैंडी रेडी है। ओके, थैंक यू।